तो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के साथ ये शेयर करेंगे कि इसके कंप्रेसर के अंदर ऑयल कैसे डालते हैं। तो ये देखिए, ये एक पाइप है, इसको हम यहाँ के इस पाइप के ऊपर चढ़ा देंगे, इस जगह के ऊपर। और ये जो छोटी हमारे पास ये पीप है, इसको यहाँ पे लगाएंगे ऐसे। और ये हमारे पास 22 नंबर वाला ऑयल है, 22 नंबर गैस वाला। ये हमने इसके अंदर डालना है 400 मिलीलीटर। तो पहले इस बोतल के अंदर डाल लेते हैं। तो यहाँ तक ये 250 हो जाता है, थोड़ा सा कम करते हैं, 400 डालना है। चलिए इसके अंदर आप ऐसे जाने देते हैं, इसको थोड़ा ऐसे हिलाएंगे तो जल्दी चला जाएगा। तो ये एक बोतल डाल दी है, और अब एक बोतल और डाल देते हैं। तो ये चूँकि दूर से ऐसे ही आना है हमारे पास, जिसके अंदर ये हमने कंप्रेसर लगाना है। पहले भी एक वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था। और आज इंशाल्लाह ये इस कंप्रेसर को इसी के अंदर लगा देंगे। इसके तो खैर थोड़े पाइप पड़े हैं, तो जिसके पाइप बरीक हो उसमें बहुत स्लो स्लो ये तेल जाता है। ये देंगे, इसके अंदर चला गया ये। अब इसको चला के चेक कर लेते हैं। जी, काली कामन, लाल रंग की रनिंग और नीले रंग की स्टार्टिंग। तो ये फर्स्ट लगा हुआ है हमारा। ओके हो गया, थोड़ा सा और तेल डाल देना चाहिए, बाकी बस ठीक है। ये तो बस इतना काफ़ी है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोगों को ऑयल डालने का तरीका मालूम हो गया होगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।